नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आज का हमारा टॉपिक है सर्दी, खांसी और जुकाम से आसानी से छुटकारा पाने का नुस्खा। यहां हम आपको बता रहे हैं, आप घर पे बनाएं और एलोपैथी दवाओं के साइड इफेक्ट से भी बचें। ये बेहद ही कारगर उपाय हैं। घर पे बनाने के लिए दवा हम बता रहे हैं आप सभी को, जिससे आप सर्दी, खांसी और जुकाम से राहत पा सकते हैं। खांसी, जुकाम, एलर्जी, सर्दी इत्यादि के लिए जिसे आप घर पर बना सकते हैं, इसके लिए आपको चाहिए तुलसी के पत्ते, तना और बीज। तीनों का कुल वजन 50 ग्राम लेना है आपको। इसके लिए आप तुलसी के ऊपर से तोड़ लें। इसमें बीज, तना और तुलसी के पत्ते तीनों आ जाएंगे। इनको एक बर्तन में डाल करके 500 मिलीलीटर पानी डाल लीजिए और इसमें 100 ग्राम अदरक और 20 ग्राम काली मिर्च दोनों को पीसकर डालिए और अच्छे से उबाल कर काढ़े। और जब पानी 100 ग्राम रह जाए तो इसे छानकर किसी कांच की बोतल में डालकर रख लीजिए। इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर आप इसके 2 चम्मच ले सकते हैं। दिन में 3 बार। आपको जल्द ही फर्क नज़र आने लग जाएगा, फ़ायदा होगा दोस्तों। इसके अलावा खांसी के लिए रोज़ दिन में 3 बार हल्के गर्म पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक डालकर गरारे करें। सुबह उठकर दोपहर को और फिर रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद में थोड़ी सी पीसी हुई काली मिर्च का पाउडर डालकर मिलाइए और उसे चाटिए। अगर खांसी ज़्यादा आ रही हो तो 2 साबुत काली मिर्च के दाने और थोड़ी सी मिश्री मुंह में रखकर चूसिए, आपको आराम मिल जाएगा। गले की खराश के लिए या गले में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, गला बैठ गया है, पानी पीने में भी तकलीफ़ हो रही है, लार निकलने में भी तकलीफ़ हो रही है, आवाज़ भारी हो गई है, इन सब के लिए 1 गिलास देशी गाय का दूध, 1 चम्मच देशी गाय का घी और 1/4 चम्मच हल्दी को मिला करके कुछ देर उबालना है आपको। फिर उसको सिप सिप करके चाय की तरह पीना है। शाम को 1 बार, आपको लाभ नज़र आने लगेगा। अदरक के रस के साथ तुलसी का रस मिला लीजिए और हल्का गर्म करके शहद या गुड़ मिला के सुबह खाली पेट, दोपहर और शाम को 1 चम्मच करके ले लीजिए, आपको लाभ होगा। जुकाम के लिए 2 चम्मच अजवाइन को तवे पर हल्का भूनिए और फिर उसे एक रुमाल या कपड़े में बांध लीजिए और पोटली बना लीजिए। उस पोटली को नाक से सूंघिए और सो जाइए। आपको जो लाभ होगा वो देख करके आप खुद ब खुद आश्चर्यचकित रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो घरेलू नुस्खे थे जिनके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।